हेलो एवरीवन। आपने आजकल बहुत सारे बच्चों में कोल्ड कॉफ फीवर और कभी कभी निमोनिया के सिम्टम्स देखे होंगे। यूजुअली बारिश के बाद और विंटर सीजन में ये इन्फेक्शन बच्चों में बढ़ते हैं और इसका मोस्ट कॉमन रीज़न रहता है इन्फ्लुएंजा वायरस यानी कि फ्लू। बहुत सारे दूसरे ऐसे वायरसेस जैसे राइनो वायरस, आरएसवी और बहुत सिंपल वायरसेस रहते हैं जिनकी वजह से बच्चों को कोल्ड कॉफ फीवर होने का चांस रहता है। इससे आपको डरना नहीं है। कुछ डेंजर साइंस मैं आपको बताता हूँ जो आपको ध्यान में रखने हैं। जैसे आपका बच्चा फीडिंग कम ले रहा है, बच्चा तेजी से सांस ले रहा है या फिर फास्ट ब्रीदिंग या लेबर्ड ब्रीदिंग हो रहा है, बच्चे को कंटिन्यूस बुखार आ रहा है और बच्चा दिन में से 4 बार से कम बार पेशाब कर रहा है। ये सब डेंजर साइंस है जब आपको हॉस्पिटल लेके जाना पड़ता है आपके बच्चे को। अगर आपके बच्चे को शुरुआत में कोल्ड कॉफ या फीवर हुआ है तो अगर आपके पास कोई कोल्ड की दवाइयाँ हैं तो आप 1 या 2 दिन तक वो दे सकते हैं, लेकिन सेल्फ मेडिकेशन बिल्कुल ही नहीं करना है। और कोई भी नेबुलाइजेशन आपको पिछली बार अगर लिख के दिया है तो आपने डॉक्टर के सलाह के बगैर बिल्कुल नहीं देना है। डेंजर साइंस मैंने जैसे बताया वैसा कुछ आपको दिखता है तो बच्चों को हॉस्पिटल लेके आना है। आजकल आपने सुना होगा आरएसवी नाम का इन्फेक्शन बहुत सारा फैल गया है। ये एक सिंपल वायरल इन्फेक्शन है, लेकिन कुछ बच्चों में निमोनिया होने का चांस होता है इसकी वजह से, जिनको हॉस्पिटलाइज करने का जरूरत हो सकता है। जैसे मैंने बताया, आपको अगर वैसा कोई सिम्टम्स आपके बच्चे में या फिर कोई डेंजर साइंस दिख रहे हैं तो जरूर उनको पीडियाट्रिक हॉस्पिटल लेके आइएगा। थैंक यू।